थोड़ा अदरक व 3-4 काली मिर्च मिलाकर काढ़ा बनाकर पीने से खांसी में लाभ मिलेगा। आप ये भी कर सकते हैं, चाय की जगह पर आप इसी को ग्रहण करें तो बेहतर है। क्या करना है? थोड़ा अदरक व 3-4 काली मिर्च मिलाकर काढ़ा बनाकर पीना है। जिस तरह से चाय को पीते हो ना, फूंक फूंक कर, धीरे धीरे, ठोपे ठोप, उसी तरह से आपको काढ़ा बना लेना है। 3 से 4 काली मिर्च और थोड़ा अदरक डालकर, और अगर थोड़ा सा मीठापन तो उसमें कम मात्रा में गुड़ भी डाल सकते हो। बेहतर होवे कि गुड़ को ना डालकर थोड़ा अदरक डालकर और 3 से 4 काली मिर्च को डालकर काढ़ा बनाकर चाय की जगह पर इसी को फूंक फूंक कर पिया जाए और खांसी से राहत पाया जाए।